अगर आप सर्दी जुकाम और खांसी से बहुत दिनों से परेशान हैं तो ये रेमेडी आपके लिए है। तो ये रेमेडी बनाने के लिए मैं आपका स्वागत करती हूँ मेरे चैनल स्वादिष्ट हांडी में। एक चुटकी अजवाइन को थोड़ा सा सेक लेंगे और अलग से निकाल के रख देंगे। एक कप लिया है हमने गुड़। ये क्रश्ड गुड़ है या इसको हमने थोड़ा सा कूट लिया था, उसका पाउडर बना दिया है। उस गुड़ को हमको मेल्ट करना है। जब गुड़ मेल्ट हो जाए तो हमें फ्लेम ऑफ कर देनी है और गुड़ के पैन को नीचे उतार देना है। गुड़ को नीचे उतार के हमें इसमें डालना है आधा चम्मच सौंठ पाउडर, आधा चम्मच काली मिर्च, आधा चम्मच हमें डालना है हल्दी पाउडर। अब जो अजवाइन हमने सेक के रखी थी, पहले अलग से रखी थी हमने, वो इसमें ऐड कर देनी है। इन सब चीज़ों को अच्छे से मिक्स करना है। और अगर गुड़ थोड़ा सा टाइट हो गया है, इसमें सूखने के बाद थोड़ा सा ये हो जाता है, तो फिर थोड़ा फ्लेम ऑन करके हमें गुड़ को थोड़ा सा मेल्ट कर देना है। क्योंकि गुड़ अच्छे से अगर मेल्टेड होगा तो हम इजीली उसके बॉल्स बना सकते हैं। अगर ये रेमेडी छोटे बच्चों को देनी है, अगर घर में छोटे छोटे बच्चे हैं और उनको देनी है, तो आप अजवाइन ना डालें, अजवाइन को स्किप करें और छोटे बच्चों के लिए छोटे से बॉल बनाएंगे। ये रेमेडी इतनी इफ़ेक्टिव है कि आप 1 या 2 बार के सेवन से ही आपको इसका फ़र्क नज़र आ जाएगा। सर्दी जुकाम काफ़ी हद तक ठीक हो जाएगा। और अगर जब तक ठीक नहीं हो आप इसको लेते रहेंगे तो बिल्कुल कम्प्लीटली ठीक हो जाएगा। और एक बात आपको बता दें कि ये रेमेडी हमारी नहीं है, ये बरसों से ये सर्दी जुकाम में सब चीज़ें यूज़ होती रही हैं और हमने इनको सिर्फ कंबाइन किया है। और ये नुस्खा हमारी दादी का बताया हुआ है जो हम बना रहे हैं। अगर आपको हमारा ये वीडियो थोड़ा सा भी अच्छा लगा हो या हमारे इस रेमेडी से थोड़ा सा भी आपको लाभ हुआ हो, तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और हमारे इस वीडियो को लाइक कर दीजिए। थैंक यू।